डियर स्टूडेंट्स, आज की क्लास में हम अल्फ़ाबेट्स सी एंड के को कंबाइन कर रहे हैं। सी के को जब हम ब्लेंड करते हैं एक साथ तो क्या साउंड प्रोड्यूस होता है? क। साउंड ऑफ सी के इज इक्वल टू क। सी के अल्फ़ाबेट्स जब एक साथ मिल रहे हैं तो क्या साउंड प्रोड्यूस कर रहे हैं? क। ओके, लेट्स वी विल स्टार्ट। SOCKS सॉक्स, CK क। BRICK ब्रिक, FROCK फ्रॉक, PEACOCK पीकॉक, LOCK लॉक, DUCK डक। CK इज इक्वल टू क। BACK बैक, CHECK चेक, CH CK क चेक, SICK सिक, ROCK रॉक, BLACK ब्लैक, CHICK चिक, CK क चिक, PICK पिक, LOCK लॉक, ATTACK अटैक, FLO फ्लो क। ओके, FLOCK फ्लॉक, LICK लिक, COCK कॉक, BRICK ब्रिक, CLOCK क्लॉक, TRICK ट्रिक, SOCK सॉक।